बकरा मंडी बुर्ज हरी। हर रविवार को लगाए जाने वाली मंडी। सब बकरी पालक और व्यापारी वीर बकरा मंडी बुर्ज हरी जरूर आएं। इस मंडी पर आप हर प्रकार के बकरा बकरी खरीदने और बेचने के लिए लेकर आ सकते हैं। मंडी में भोजन का पूरा प्रबंध है। पता: गांव बुर्ज हरी, मानसा। कॉर्नर नंबर 91,181, 61,000। इस मंडी की वीडियोस देखने के लिए सिद्धू सरदार टीवी पंजाबी विरसा पंधेर सब्सक्राइब ज।